Assalamu alaikum, dear students. Today we will discuss the another part of the lecture of the experimental pharmacology regarding the testing of the hypothesis. Now let's start our lecture. Bismillahirrahmanirrahim. Nafish wahni satri wa yasirli amri bahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. What is the testing of the hypothesis in the pharmacological experiment? Hypothesis testing is basically a decision making process, and it is a part of our research to evaluate our claims about the drug effects. हमें जो भी drug हमारे जो भी हमारी plan में है, जो भी drug हम discover करना चाहते हैं, उसका कोई भी mechanism, कोई भी उसका effect in a given population, we have to design a hypothesis testing and we have to take certain types of decision. This is a particularly condition in which we have to investigate the hypothesis at a significant level by selecting a sample from the population. जो भी हमारा given sample है, either it the sample of the population of the animal or the patients, we have to collect the data first, and then after collection of the data, we have to perform some calculations of the mean, standard deviation, standard errors, and by using some formulas. After performing these calculations, we have to apply some statistic on the collected data, and then we have to reach our conclusion. Then this is basically the complete summary of the testing of the hypothesis. Is tarah hum ek jo pharmacological experiment hai usko hum design karte hain ki we have to collect the data, we have to calculate the certain statistical parameters, and then we have to apply the stats to reach a definite conclusion. Why hypothesis testing is important? Basically, our objective is to make a decision from the inference of a data, and this data is basically our decision should be based on the evidence. ऐसी वेग नहीं होगा कि हम ऐसे ही कह दें. हमें जो भी decision लेना होगा, it should be evidence based. And जितना ज़्यादा हमारा data अच्छा होगा, उसमें जितनी हमने उसकी measurement में calculations में जो है chances of error को consider करते हुए अपना data collect किया होगा, then there will be more chances कि हम जो है वो सही रिजल्ट्स इंटरप्रिटेट कर सकें. बिकॉज दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट हेल्थ केयर प्रोफेशन है, जिसमें हमें ड्रग्स यूज करनी है, एंड वी आर डिस्कवरिंग द इफेक्ट्स ऑफ द ड्रग विच आर इंटेंटेड फॉर द ह्यूमन यूज. हमें वो इंसानों पे यूज करनी है, तो इसलिए इसमें हाइपोथेसिस टेस्टिंग बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है. एंड देयर इज़ अ चांस ऑफ गेटिंग रॉन्ग, गलती के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं. तो वी develop certain strategies how to minimize these risk to getting the wrong results. So hypothesis testing is basically the basic framework, and it provides a basis and gives option between two choices regarding the use of a drug in a population. So basically we typically we are using the technique by using the null and alternate hypothesis. What is the framework of the hypothesis testing? Regarding we have always two hypotheses. One is null hypothesis and second one is the alternate hypothesis. Our major aim is to gather the evidence regarding the alternate hypothesis. That is, typically we want to find a difference between two groups. एट लीस्ट टू ग्रुप जो कि हमने फार्माकोलॉजिकल एक्सपेरिमेंट में यूज किए हैं, वन इज कंट्रोल वन इज टेस्ट. सो टू फाइंड आउट द रिलेशनशिप बिटवीन टू ग्रुप, वी हैव द ऑल्टरनेट हाइपोथेसिस एंड वी हैव द नल हाइपोथेसिस. नल हाइपोथेसिस मीन्स दैट वी आर कंपेयरिंग द मीन ऑफ द टू रिजल्ट एंड वी आर क्लेमिंग दैट देर इज नो सिग्निफिकेंट डिफरेंस बिटवीन द टू ग्रुप्स. What are other important terms? These are critical region. A critical region in the hypothesis testing is basically a region which is also known as the rejected region, and
इट इज बेसिकली द रीजन इफ द टेस्ट वैल्यू इज लाई इन दिस रीजन देन द नल हाइपोथेसिस शुड बी रिजेक्टेड एंड इफ द ऑब्जर्व टेस्ट स्टैटिस्टिक इन द क्रिटिकल रीजन इज देन वी रिजेक्ट द नल हाइपोथेसिस एंड वी हैव टू एक्सेप्ट द ऑल्टरनेट हाइपोथेसिस. सो क्रिटिकल रीजन इज अ रीजन इन विच अगर हमारी वैल्यू जो है टी वैल्यू अगर उसमें आ जाएगी तो इसमें जो हमारा हाइपोथेसिस है स्पेशली नल हाइपोथेसिस वो रिजेक्ट हो जाएगा. सो बेसिकली क्रिटिकल रीजन जो कि इसके जो बाउंड्रीज हैं उसमें होता है एंड इट इज़ अ टू टेल स्टैटिस्टिकल वैल्यूज जिसमें दो क्रिटिकल रीजन्स हैं जिसमें दो क्रिटिकल रीजन्स में अल्फा को टू से डिवाइड किया गया है बिकॉज वी हैव टू सेट अप द वैल्यूज लोअर साइड पे और हायर साइड पे दोनों साइड पे हमें वैल्यूज जो है वो रखनी है और जो एक्सेप्टेबल रीजन है इट इज़ वन माइनस अल्फा जहाँ पे हमारी अगर वैल्यूज लाई होगी तो फिर नल हाइपोथेसिस जो है वो एक्सेप्ट हो जाएगा. अगर नल हाइपोथेसिस की वैल्यू जो है वो हमारे पास लाई होगी क्रिटिकल रीजन में देन इट विल बी रिजेक्टेड एंड ऑल्टरनेट हाइपोथेसिस विल बी एक्सेप्टेड. देन वी हैव द लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस एंड द लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस इज बेसिकली रिप्रेजेंटेड एज अल्फा एंड इट इज बेसिकली द प्रोबेबिलिटी ऑफ द रिजेक्टिंग द नल हाइपोथेसिस और ये कॉन्स्टेंट वैल्यू होती है ये हमें खुद सेट करनी होती है. वी हैव बेसिकली टू टाइप ऑफ लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस वन इज 0.05 एंड अनदर इज 0.01 विच इज द अगर हम उसमें कहें 0.05 मींस देयर इज 5% रिस्क ऑफ द कंक्लूडिंग जो भी हमारे रिजल्ट्स आ रहे हैं वेदर देयर इज अ डिफरेंस और वेदर देयर इज नो डिफरेंस उसमें हमारे पास जो चांसेस हैं ऑफ एरर के वो 5% है. इफ वी हैव द प्रोबेबिलिटी ऑफ इफ वी हैव द लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस ऑफ 0.05 और उसमें प्रोबेबिलिटी हमारे पास होगी 95%. अगर हमारे पास लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस है 0.01 देन वी हैव द चांस ऑफ 1% ऑफ कंक्लूडिंग दैट अ डिफरेंस एग्जिस्ट वेयर देयर इज नो एक्चुअल डिफरेंस. तो उसमें चांसेस ऑफ एरर जो है वो 1% है या चांसेस ऑफ एरर जो है वो 5% है डिपेंडिंग अपॉन द सिलेक्शन ऑफ द लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस हमने कौन सा लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस जो है वो सिलेक्ट किया है. देन अगर हम स्टैटिस्टिक की बात करें तो वी हैव टू टेल स्टैटिस्टिक एंड वन टेल स्टैटिस्टिक. टू टेल स्टैटिस्टिकल इन अ मेथड इन विच द क्रिटिकल एरिया ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन इज बेसिकली डिवाइडेड इन टू टू एरियाज वन इज ग्रेटर देन द नॉर्मल वैल्यूज एंड अनदर इज द लेस देन अ सर्टेन वैल्यूज. जो भी हमारी एवरेज वैल्यू है एक जो डाटा है वो प्लस में है ग्रेटर है मीन से और एक जो वैल्यू है वो स्मॉल है लेसर है मीन से. सो बेसिकली जो है ये मेजर इंपॉर्टेंट बात है सबसे ज्यादा जो है वो टू टेल यूज होता है जिसमें हमें डाटा की मीन वैल्यूज से अंदाजा नहीं हो रहा है कि हमारी जो वैल्यूज है आइदर इंक्रीज हो रही है या डिक्रीज हो रही है देन वी हैव टू अप्लाई टू टेल. लेकिन अगर हमें ये कन्फर्म है कि अगर हमारी जो वैल्यूज हैं वो डिक्रीज हो रही हैं या इंक्रीज हो रही हैं और हम डाटा इंटरप्रिटेट शुरू में ही कर सकते हैं अगर देन वी कैन ऑल्सो यूज वन टेल मैथड. एंड वन टेल मैथड जो है वो बेसिकली टू टाइप का है. वन टेल मीन्स कि वी आर यूजिंग अ मैथड इन विच देयर इज ओनली वन क्रिटिकल रीजन उसमें वन साइड पे होगा या तो स्मॉलर साइड पे होगा या लेसर साइड पे होगा या ग्रेटर साइड पे होगा. सो इट मे बी लेफ्ट टेल साइड और लेफ्ट टेल टेस्ट विच इज ऑल्सो कॉल्ड एज द क्रिटिकल रीजन इन विच द टेल इज एग्जिस्ट और द रिजेक्टेड रीजन इज एग्जिस्ट ऑन द लेफ्ट साइड ऑफ द कर्व वाइल राइट टेल टेस्ट विच इज इन विच द क्रिटिकल रीजन इज एट द एक्सट्रीम लेवल और द हायर साइड ऑफ द कर्व. तो इस तरह हमारे पास टू टाइप के जो है वो डाटा हो सकते हैं डिपेंडिंग अपॉन इट्स रिजेक्टेड रीजन्स. अनदर इम्पॉर्टेंट थिंग इन द टेस्टिंग ऑफ हाइपोथेसिस इज द डिग्रीज ऑफ द फ्रीडम. डिग्रीज ऑफ द फ्रीडम मीन्स इज द बेसिकली द नंबर ऑफ वैल्यूज इन द फाइनल कैलकुलेशन एंड बेसिकली इट इज फाइनल कैलकुलेशन दैट हाउ वी कैन फ्री टू वेरी हम कितना जो है वो वेरी कर सकते हैं डाटा में. एंड द नंबर इज बेसिकली डिपेंड्स अपॉन द सैम्पल साइज जो भी हमने सैम्पल साइज सेलेक्ट किया है
उसमें से वन अगर हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो वी विल गेट दी डिग्री ऑफ फ्रीडम. नॉर्मली इट इज रिप्रेजेंटेड एज वी और इट इज ऑल्सो रिप्रेजेंटेड एज डी एफ. तो डी एफ भी कह सकते हैं या ग्रीक लेटर म्यू से भी इट इज रिप्रेजेंटेड एंड बेसिकली इट इज डिपेंड ऑन दी सैंपल साइज. सैंपल साइज पे डिपेंड करता है. जितना हमारा सैंपल साइज होगा उसमें से हमें वन निकाल देंगे, वन माइनस कर देंगे तो वी गॉट दी डिग्री ऑफ फ्रीडम. अगर कंट्रोल वैल्यूज और उनकी वैल्यूज डिफरेंट है देन वी हैव टू एड द कंट्रोल वैल्यूज एंड देन उसमें हमें ईच वैल्यू का फिर हमें डिग्री ऑफ फ्रीडम सेपरेटली निकालना पड़ेगा. अनदर इम्पॉर्टेंट थिंग, वी नीड आ टी टेबल जिसमें हमें टी वैल्यूज जो है फॉर्मूले से कैलकुलेट करके हम निकालेंगे और उस टी वैल्यूज से हम क्रिटिकल रीजन बेसिकली एक्सट्रापोलेट करेंगे. तो वी नीड आ टी टेबल एंड वी नीड टू रीड इट कि हमें उसको प्रॉपर रीड करना आना चाहिए. वॉट आर दी स्टेप्स ऑफ दी हाइपोथेसिस टेस्टिंग एंड दीज आर दी स्टेप्स. फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू स्टेट दी नल हाइपोथेसिस and then we have to state the alternate hypothesis. For example, if there is an assumption that the TV set are about 3 TV sets are found in a house, in a home, then null hypothesis is that each house contain at least 3 TV set. Alternate hypothesis is that either it will be greater or less than 3 or we can say के alternate hypothesis अगर हम one tail देख रहे हैं तो इसमें हम कह सकते हैं कि mu is greater than 3. then we have to select the level of significance and ये level of significance हम initially 0.05 ही select करेंगे. अगर 0.05 में difference आ जाएगा then we have उसका second method ये कि फिर हम 99% पे select करेंगे. पहले हमें हमेशा 95% वाली ही अल्फा जो है जो कि दैट इज 0.05 वो ही सेलेक्ट करनी होगी. देन वी हैव टू चूज द सैंपल साइज, यूजली 10 होता है. देन वी हैव टू यूज द मेथड, कौन सा हमें स्टैटिस्टिकल मेथड यूज करना है. मोस्ट कॉमन मेथड जो है वो टी टेस्ट है. इसके अलावा हमारे पास जेड टेस्ट भी है और अदर एनोवा के भी टेस्ट हैं जो कि हम SPSS के जरिए हम यूज कर सकते हैं. लेकिन मोस्ट कॉमनली वी विल यूज द टी टेस्ट. हम अपनी लैब में इस वक्त जो समझेंगे वो टी टेस्ट है. After the selection of the test, then we have to set up the critical values, जो कि टी वैल्यू से हम कैलकुलेट करेंगे डाटा की. और एक टी वैल्यू हम उसके एन और लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस निकालेंगे जो कि कॉन्स्टेंट रहेगा. यानी लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस जो टी वैल्यू निकल रही है दिस विल बी कॉन्स्टेंट. एंड आफ्टर द कलेक्शन ऑफ द डाटा हम उसकी एक मीन वैल्यू निकालेंगे और फिर हम ये चेक करेंगे कि मीन वैल्यू टी वैल्यू से कहाँ पे, मीन वैल्यू के बेसिस पे हम टी जो है वैल्यू एक कैलकुलेट करेंगे और उस हिसाब से फिर हम आइदर डिसीजन लेंगे कि आइदर वी हैव टू रिजेक्ट द नल हाइपोथेसिस और वी हैव टू एक्सेप्ट द नल हाइपोथेसिस. तो टी टेस्ट बेसिकली एम्प्लॉयड इन अ कंडीशन इन विच वी हैव द नंबर ऑफ वी हैव द सैम्पल साइज अप टू 20. इसमें इसकी एक्यूरेशन जो है वो अच्छी आती है एंड वी गॉट दी स्मॉल पॉपुलेशन. हमें बहुत ज्यादा हमारे पास डाटा नहीं है. देन फॉर दैट पर्पज वी विल यूज दी टी टेस्ट. इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज द स्टूडेंट टी टेस्ट एंड यूजली द प्रिफरेबल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन इज लेस देन द 20 एंड हाउएवर अप टू 30 और अप टू 60 कैन ऑल्सो बी यूज. मैक्सिमम अगर देखे जाए तो ये 60 तक अगर बहुत ज्यादा हमारे पास नंबर है, लार्जर सैंपल्स हैं, उनके लिए भी यूज कर सकते हैं बट इट इज नॉट प्रेफरेबल. स्मॉल सैंपल्स के लिए बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स प्रोवाइड करता है. द टी डिस्ट्रीब्यूशन इज वेरी मच सिमिलर टू द स्टैंडर्ड नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन बट इट हैज एन एडिशनल पैरामीटर कॉल्ड एज डिग्री ऑफ फ्रीडम. And the degree of freedom is calculated from the number of observations subtracted by 1. And इसमें basically इसी से जो है वो हम जो है वो data interpretate करते हैं. The t distribution is a short and very comparable to the normal. अगर sample size बढ़ जाएगा तो फिर जो इसकी critical region है वो बिल्कुल normal distribution की तरह हो जाएंगे.
एंड अगर हम उसका क्रिटिकल रीजन की बात करें तो इट विल बी 1.96 एट 5% सिग्निफिकेंस. यू कैन सी इन द पिक्चर कि अगर हमारे पास नंबर ऑफ सैंपल्स इंक्रीज हो रहे हैं तो फिर वैलिडिटी बढ़ रही है एंड द डेटा इज कन्वर्टेड इनटू द नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन. व्हाट आर द टाइप्स ऑफ टी टेस्ट? बेसिकली देयर आर थ्री टाइप्स ऑफ टी टेस्ट. वन इज वन सैंपल टी टेस्ट एंड सेकेंड इज द इंडिपेंडेंट टू सैंपल टी टेस्ट एंड थर्ड वन इज द पेयर्ड सैंपल टी टेस्ट. व्हाट इज वन सैंपल टेस्ट मॉडल? This is the model which we are basically we will use in our experiments. हम ये सबसे ज़्यादा use करेंगे and the formula for the calculation of the t value is the x minus mu divided by the standard deviation divided by the root of the n, where mu is the population mean and x is the sample mean and s is the sample standard deviation and n is the sample size. अल्फा इज बेसिकली दी इसमें हमें अल्फा हमने कैलकुलेट करना है. अल्फा को हम 2 से डिवाइड करेंगे बिकॉज इट इज टू टेल हाइपोथेसिस एंड नंबर ऑफ सैंपल ऑफ स्टैंडर्ड डेविएशन से हम टी जो है वो कैलकुलेट कर लेंगे. टी वैल्यू इफ अगर लाए करेगी क्रिटिकल रीजन से तो फिर हम अपने जो है वो हाइपोथेसिस को इंटरप्रिटेट करेंगे. So what is one sample t-test and how to run it step by step? One sample t-test means we have to compare the means of the sample when the data mean is known and it is basically a easiest method to compare the data mean to the population mean. और इसमें हम ये भी कह सकते हैं कि हम control mean को test mean से match करेंगे. तो हम अपनी lab में basically कंट्रोल ग्रुप से और टेस्ट मीन से हम इसको मैच करेंगे. तो वी हैव टू टाइप्स ऑफ मीन्स एंड वी हैव द स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ द टेस्ट एंड वी हैव अ स्मॉल सैंपल साइज. तो बेसिकली हम अपनी लैब में हम इस डाटा से हम अपना इंटरप्रिटेशन करेंगे. व्हाट आर दी स्टेप्स? फर्स्ट ऑफ ऑल हमें हर स्टेप को लिख कर करना होगा एंड वी हैव टू राइट डाउन द नल हाइपोथेसिस. पहले हम नल हाइपोथेसिस एच नॉट करके लिखेंगे और हम कोई एक मीन सेट करेंगे कि ये फॉर एग्जांपल बीपी 100 है या कोई भी हमने जो भी हाइपोथेसिस करना है उस हिसाब से हमने एक हाइपोथेसिस पोस्टुलेट करना है एंड देन वी हैव टू राइट दी अल्टरनेट हाइपोथेसिस विच मे बी नॉट इक्वल विच मे बी ग्रेटर विच मे बी स्मॉलर. यानी हम ये कह सकते हैं कि अल्टरनेट हाइपोथेसिस ये है कि जो भी हमारा नल हाइपोथेसिस है उसकी वैल्यू या तो हम अनइक्वल कर दें या हम ग्रेटर कर दें या हम स्मॉलर कर दें. Then step 3 is to identify the pieces of information you will need to calculate the test statistic. What are these pieces? What we need is to calculate the sample mean. That is the जैसे कि इस केस में हमारे पास 130 है. We also need the control mean. जैसे कि इस केस में 100 है. Then we need the test standard deviation and then we need the number of samples. Then after that we put this value in the formula जो कि हमारे पास given है t is equal to x minus mu divided by s divided by root of n and उससे हमने एक t value निकाल ली. Then we have to calculate the table value से हमने alpha की मदद से 5% की मदद से हमने इसकी टी वैल्यू निकालनी है. हाउ वी कैन डिटरमिन? हम कैसे निकालेंगे कि हमने सबसे पहले लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस चेक कर लिया, इट इज 5% इन दिस क्वेश्चन एंड द डिग्री ऑफ फ्रीडम इज 25 एंड वी हैव टू सबट्रैक्ट इट फ्रॉम वन वी गॉट डिग्री ऑफ फ्रीडम 24. नाउ लुक एट द 24 डिग्री ऑफ फ्रीडम इन द लेफ्ट कॉलम एंड 0.05 इन द टॉप रो एंड द इंटरसेक्शन is 1.711. This is if the condition is selected is one tail, then we got the 1.711. I am showing you the table. उसमें हम देखते हैं कि 24 पे 5% सिग्निफिकेंस पे जो आंसर आ रहा है टी टेबल का वो 1.71 आ रहा है. कैसे आ रहा है? यू कैन सी द टी टेबल. इसमें देख सकते हैं डिग्री ऑफ फ्रीडम जो है वो इस साइड पर लिखी हुई है. इसमें 24 वैल्यूज पे अगर हम देखेंगे तो 0.04 को हम छोड़ देंगे,
पॉइंट टू फाइव हमारा रिक्वायर्ड नहीं है, पॉइंट वन भी नहीं है, पॉइंट जीरो फाइव अगर ये वन टेल है तो पॉइंट जीरो फाइव पे हमारे पास वैल्यू आ रही है 1.70 1.710 आ रही है, ठीक है। यू कैन सी कि हमने 0.05 पे देखना है, अगर ये टू टेल कर देते तो 0.05 को टू से डिवाइड करते तो वी विल गेट 0.025। तो 0.025 का फिर अगर इस तरह होता तो फिर हम 0.025 का क्रिटिकल रीजन देखते जो कि 2.07 है, लेकिन अगर हम वन टेल यूज कर रहे हैं तो फिर हम 0.05 होल सम यूज करेंगे, उसको टू से डिवाइड नहीं करेंगे, अदरवाइज हमारी टी वैल्यू जो है वो डबल हो जाएगी, क्योंकि टी वैल्यू जो है वो फिर एक्सटेंड हो जाएगी क्योंकि हमें रिजेक्टेड रीजन हमारे पास दो आ जाएंगे। तो इस तरह हम एक टी टेबल जो है वो रीड करेंगे। आफ्टर टेकिंग और लुकिंग अप द वैल्यू ऑफ द टी टेबल फ्रॉम द टेबल वी विल मेक अ ग्राफ जो कि नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का ग्राफ है एक्स एक्सिस एंड वाई एक्सिस में, वहां पे हम उसके जो है वो स्टेप्स कंपेयर करेंगे स्टेप 4 टू स्टेप 5। इफ द वैल्यू फ्रॉम स्टेप 4 डज नॉट फॉल इन द रेंज कैलकुलेटेड इन स्टेप 5 सो वी कैन रिजेक्ट द नल हाइपोथेसिस। अगर वो रिजेक्टेड रीजन में आ रही है, एक्सेप्टेबल रीजन में नहीं आ रही है, सो वी विल रिजेक्ट द नल हाइपोथेसिस एंड द वैल्यू ऑफ 10 फॉल्स इनटू द रिजेक्टेड रीजन देन। इन अदर वर्ड्स इट इज हाईली लाइकली दैट द मीन सेल इज ग्रेटर, द सेल ट्रेनिंग वॉज प्रोबेबली अनसक्सेसफुल। तो वी कैन से कि इस तरह से हम एक डाटा जो है वो इंटरप्रिटेट करेंगे। स्टेप्स आई एम रिपीटिंग कि सबसे पहले हम जो है वो पॉस्टुलेट करेंगे नल हाइपोथेसिस, देन वी हैव टू पॉस्टुलेट, वी हैव टू राइट डाउन द अल्टरनेट हाइपोथेसिस, देन उसमें हम स्टेप थ्री में जो है वो टी स्टैटिस्टिक जो हमारा डाटा है उसे कैलकुलेट करेंगे। टी कैलकुलेट करके बाद टी टेबल की वैल्यू हम चेक करेंगे, टी टेबल की वैल्यू चेक करके हमें डिग्री ऑफ फ्रीडम अल्फा सेट करेंगे। अल्फा सेट करने के बाद हम जो टी टेबल की वैल्यू है वो डिटरमिन करेंगे और टी टेबल की वैल्यू से फिर हम जो क्रिटिकल रीजन वाला ग्राफ है इस तरह का वो हम बनाएंगे। ऐसा ग्राफ हम वी हैव टू ड्रॉ द ग्राफ कि क्रिटिकल रीजन कहाँ है। अगर टू टेल है तो टू टेल में हम जो लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस है उसको टू से डिवाइड करेंगे, अदरवाइज वन टेल है अगर ग्रेटर है तो इस साइड पे आएगा और लेस है तो फिर इस साइड पे आएगा। इस वक्त हमारा डाटा ग्रेटर है तो हमारे पास जो डाटा की वैल्यू आई है वो 1.7 आई है और जो टी कैलकुलेट हमने की थी वो यू कैन सी इन कैलकुलेशन कि हमारे पास जो टी कैलकुलेटेड आई वो 10 आई है और जो टी टेबल से वैल्यू आई है वो आई है हमारे पास 1.7। और 1.7 से अगर हम जो है वो ग्राफ बनाते हैं तो 1.7 से ग्रेटर अगर है तो वो रिजेक्टेड रीजन में आएगा और क्रिटिकल रीजन इस हिसाब से वी विल रिजेक्ट द नल हाइपोथेसिस और इसमें फिर चांसेस यही है कि हमारी जो सेल है वो 130 से बढ़ रही है। अदर जो टी टेस्ट है हमारे पास बेसिकली दीस आर पेयर्ड और इंडिपेंडेंट टी टेस्ट, वी बेसिकली टू टाइप्स ऑफ टी टेस्ट ऑन दिस बेसिस। पेयर्ड डेटा मीन्स के वी आर यूजिंग द डेटा फ्रॉम द सेम इंडिविजुअल और बिफोर एंड आफ्टर द ट्रीटमेंट और बिफोर असेसिंग द सब्जेक्ट अगेन एंड अगेन। तो इस केस में हम पेयर डाटा लगाएंगे, सेम इंडिविजुअल आर यूज एट टू डिफरेंट टाइम्स एंड अंडर टू डिफरेंट कंडीशंस, दिस इज कॉल्ड एज पेयर डाटा। जैसे फॉर एग्जाम्पल इफ वी आर ऑब्जर्विंग द एंटी इन्फ्लेमेटरी इफेक्ट एंड उसमें हम पॉज साइज देख रहे हैं तो उसमें बिफोर एंड आफ्टर का जो इफेक्ट है वो हम पेयर डाटा के अंदर टी टेस्ट के जरिए जो है वो इस टी टेस्ट के जरिए हम जो है वो इन्वेस्टिगेट करेंगे। अनदर क्राइटेरिया इज द इंडिपेंडेंट डाटा एंड इट इज बेसिकली द डाटा कलेक्टेड फ्रॉम टू सेपरेट ग्रुप्स एंड इट इज कॉल्ड एज द इंडिपेंडेंट सैम्पल टी टेस्ट। टू सेपरेट ग्रुप्स रिक्वायर डिफरेंट एनालिसिस, दोनों के फॉर्मुलेज दोनों के मैथड्स जो है वो डिफरेंट होंगे और अब ये इन दो मैथड्स के लिए हम सोफिस्टिकेटेड टेक्निक्स बेसिकली यूज करते हैं। SPSS या MS ऑफिस में एक्सेल के अंदर ये ऑप्शन दिया हुआ है कि वहां से ये इन डाटा को इंटरप्रिटेट किया जा सकता है बहुत ईजिली। इंडिपेंडेंट सैम्पल टी टेस्ट विच इज ऑल्सो कॉल्ड एज अनपेयर्ड सैम्पल टी टेस्ट इज द मोस्ट कॉमन टाइप ऑफ टी टेस्ट, जो कि हमने जो भी वन सैम्पल टी टेस्ट किया था ये उसी की मॉडिफिकेशन है। एंड इट बेसिकली हेल्प अस टू कंपेयर द मीन ऑफ द टू सेट्स ऑफ द डाटा, फॉर एग्जाम्पल द मीन ऑफ द कंट्रोल टू द मीन ऑफ द टेस्ट। तो ये सबसे ज्यादा
यूज होता है, और ये वन सैंपल टी टेस्ट ही की एक एग्जाम्पल है। एंड बेसिकली ये वन सैंपल टी टेस्ट को सब्सटीट्यूट कर देगा इन सच अ कंडीशन इन विच वी डोंट हैव अ पॉपुलेशन मीन और वी डोंट हैव अ स्टैंडर्ड डेविएशन। सो इन दिस केस वी हैव द इंडिपेंडेंट सेपरेट सैंपल्स, और उसमें हमारे पास अलग अलग उन दोनों के अपने अपने जो है वो स्टैंडर्ड डेविएशन है। उस हिसाब से अगर हमें हमारे पास स्टैंडर्ड डेविएशन ज्यादा है देन वी विल यूज दिस मैथड, इंडिपेंडेंट सैंपल टी टेस्ट मैथड। For that purpose, we have to take certain assumptions that data is independent to each other. The data is normally distributed and there will be the homogeneity of the variance. Standard deviation जो है वो बहुत ज़्यादा नहीं है, उसमें हमें assumptions करने पर। Procedure is more or less similar to that of the previous procedure, that we have to write a hypothesis statement, we have to calculate that either whether it is one tail or two tail, we have to specify the alpha. And we can easily use the SPSS or Excel to calculate the sample test by hand method. How we can इसमें हम अभी example दे। For example, ये एक example है, हमारे पास two data है, हमने सबसे पहले two groups बनाए, उसमें हमने इनके differences calculate किए and differences के बाद हमने step three में हमने इनके means calculate किए। देन मीन कैलकुलेट करने के बाद हमने इनके इंडिविजुअल स्कोर्स को ऐड किया, देन हमने उसके जो मोमेंट्स है फिर फॉर्मूला लगाया। इसमें एक ये बेसिकली थी इसका फॉर्मूला जो कि थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, इसीलिए हम सॉफ्टवेयर यूज करेंगे। इसमें बेसिकली दोनों के एन अलग अलग और दोनों के स्टैंडर्ड डेविएशन जो है वो बेसिकली पार्टिसिपेट कर रहे हैं, और दो मीन्स हैं। बेसिकली वी हैव टू मीन्स एंड वी हैव टू स्टैंडर्ड डेविएशन एंड वी हैव टू एन। तो इस केस में हम क्या करेंगे कि हम तमाम चीजों को जो है वो कंसीडर करेंगे बाय यूजिंग द फॉर्मूला, और उसमें उस फॉर्मूले को यूज करते हुए फिर टी टेस्ट लगाएंगे। तो इट इज समवॉट डिफिकल्ट एज कम्पेयर टू द प्रीवियस वन, जिसमें हमने सिर्फ टेस्ट का जो है वो लगाया था। उससे भी रिजल्ट्स आ सकते हैं लेकिन इससे जो है ज्यादा एक्यूरेट रिजल्ट्स हमें हासिल होते हैं। फिर हमने टी वैल्यू कैलकुलेट कर ली, इससे इसमें 1. फॉर एग्जाम्पल 1.69 आई है। देन स्टेप फाइव इज सिमिलर, दैट इज द सेटअप ऑफ द डिग्री ऑफ फ्रीडम। स्टेप सिक्स जो कि इसमें हमने डिग्री ऑफ फ्रीडम में टोटल दोनों से प्लस करके और उसका निकाल लिया है, टोटल 18 है। देन वी हैव टू टेक द टी टेबल वैल्यू, एंड इसमें अगर हम देखें तो बेसिकली इसमें 0.05 लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस है, और चूंकि ये टू टेल था इसलिए इसमें 2.10 लिखा है। जैसे अभी हम दोबारा देखें अगर टी टेबल को, यू कैन सी इन द टेबल क्योंकि ये टू टेल था तो 0.025 अब हम देखेंगे, 0.05 नहीं देखेंगे। और ये वाली जो वैल्यू है इसमें अगर हम एन को देखें तो 18 पे वी हैव द वैल्यू ऑफ 2.10। 2.10 की वैल्यू हम लेंगे, 1.7 अब नहीं लेंगे, बिकॉज अगर टू टेल होगा तो वो जो क्रिटिकल रीजन है वो थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। नाउ कैलकुलेटेड टी इज -1.69 और जो हमारी टी टेबल है 2.10 विच इज ग्रेटर देन दी टी कैलकुलेटेड। सो वी कैन से दैट एस पी इज ग्रेटर देन दी एल्फा लेवल, सो वी कैन नॉट कंक्लूड दैट देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन मीन, क्योंकि इसमें अब हमारे पास जो आएगा वो एक्सेप्टेबल रीजन में आएगा। अदर इज पेयर टी टेस्ट, द मैथड इज सेम, बस इसमें ग्रुप्स जो है वो सेम जो है वो हैं, और वो प्री एंड आफ्टर हैं। टू ब्लड प्रेशर जो है वो सेम पर्सन में भी यूज हो सकते हैं, टू ट्रेनिंग पर्सन है बिफोर एंड आफ्टर की। तो इसमें जो है वो हमारे पास डेटा जो है वो इस तरह का होगा, इसमें हमारे पास सेम सब्जेक्ट का की इनिशियल वैल्यू है एंड फाइनल वैल्यू है, एंड देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन द इनिशियल वैल्यू एंड द फाइनल वैल्यू। तो डिफरेंस हम यहाँ बेसिकली देखेंगे बिटवीन टू ग्रुप्स, सेम ग्रुप है, सेम एंड पर्सनल्स हैं, उसमें पहले एक एंड पहले वैल्यू एक थी फिर दूसरी वैल्यू चेंज हो गई। तो डिफरेंस अब हम कैलकुलेट कर लेंगे स्टेप टू में एक्स माइनस वाई, देन उस डिफरेंस का हम स्क्वायर लेंगे और उस डिफरेंस का भी सम लेंगे। देन आफ्टर डिटर्मिनेशन ऑफ इट्स सम एंड सम ऑफ स्क्वायर, दोनों को हम लेकर उसके फॉर्मूले में जो है हम एड अप करेंगे, और फॉर्मूले के मुताबिक फिर हम उसका जो है वो टी टेस्ट जो है वो फाइनलाइज करेंगे। आफ्टर कैलकुलेटिंग दीज वैल्यूज दैट इज द डिफरेंस एंड द सम ऑफ द डिफरेंस
एंड सम ऑफ दी सब्ट्रैक्शन ऑफ द सम ऑफ द स्क्वायर ऑफ द डिफरेंस, हमने दोनों चीजें मालूम करके देन आफ्टर यूजिंग दिस फॉर्मूला इन विच वी आर बेसिकली यूजिंग द एवरेज ऑफ द डिफरेंस वैल्यू एंड द एवरेज ऑफ द स्टैंडर्ड डेविएशन बिटवीन द डिफरेंस वैल्यू, दोनों को हमने इस फॉर्मूले से जो है वो वैल्यूज हमने टी की निकालनी है, टी की कैलकुलेट कर लेनी है। देन अगर हम इस डाटा की बात करें जो कि गिवन है पिक्चर में, इन विच वी हैव सब्जेक्ट्स जो हैं जिसमें हमारे पास एन जो है वो 11 है, तो अगर हम इसकी टी वैल्यू जो हमने कैलकुलेट की है बाय मींस ऑफ कैलकुलेशन इट इज अबाउट -2.74। तो डाटा हम अगर इंटरप्रिटेट करें इस केस में तो वी हैव द डिग्री ऑफ फ्रीडम 10 एंड वी हैव द पी वैल्यू इन द टी टेबल, एंड इसमें हम अगर हम देखें टी टेबल में तो वी आर यूजिंग द अल्फा वैल्यू विच इज 0.05 एंड इन दिस केस अगर हम 10 से निकालें तो इट इज 2.28। कैसे, अब हम दोबारा टी टेबल देखते हैं, डिग्री ऑफ फ्रीडम इज 10 एंड प्रोबेबिलिटी इज 0.05 विच इज 2 टेल 5%। तो जो अगर हम इसमें वैल्यू देखें तो हमारे पास आनी है 10 में हमें देखनी है 0.05, 10 में 0.05 की जो वैल्यू आ रही है वो हमारे पास आ रही है 2.28। इसमें हम देख सकते हैं 0.025 हम यूज कर रहे हैं बेसिकली, अगर हम 2 टेल यूज करते हैं तो इट इज 0.05 और 1 टेल यूज करते हैं तो इट इज 0.025, तो इसमें हमारे पास 2.2 आ रही है फॉर दी 10। ये वैल्यू हम यहाँ से हमने टी टेबल से लिए फॉर द पेयर सैंपल टी टेस्ट एंड देन हमारे पास टी टेबल से जो वैल्यू आई है वो 2.28 आई है और जो टी हमने कैलकुलेट की है वो है क्या है वो -2.74। तो दिस इज द समरी कि हम किस तरह डाटा इंटरप्रिटेट करते हैं। वी हैव 3 मेथड्स, इसमें हम कभी कभी डिफरेंस वाला भी यूज करेंगे और कभी जो है वो इंडिपेंडेंट जो 1 सैंपल मेथड है वो यूज करेंगे। तो डिपेंडिंग अपॉन द डाटा हम कोई सभी इसमें से जो है वो यूज कर सकते हैं टी टेस्ट। हाउ टू रीड द टी टेबल प्रॉपरली, दिस इज द टी टेबल एंड यू कैन सी दैट ये जो हमारा साइड है इसमें हमारे पास डिग्री ऑफ फ्रीडम है और यहाँ पे हमारे पास प्रोबेबिलिटी गिवन है। अगर हम एग्जाम्पल्स को कंसीडर करें, फॉर एग्जाम्पल अगर हम स्टडी करें कि एग्जाम्पल है सैंपल साइज उसका 18 है, देन व्हाट विल बी द डिग्री ऑफ फ्रीडम, देन द आंसर विल बी n-1 विच इज 17। अगर हमारे पास क्वेश्चन है फॉर एग्जाम्पल वी हैव अ पेयर डिजाइन, पेयर्ड है हमारे पास डिजाइन एंड वी हैव अ टोटल ऑफ 44 ऑब्जर्वेशन, पेयर्ड है तो इसका मतलब है एक पहले की है और एक बाद की है, तो हम इसमें क्या करेंगे कि टोटल ऑब्जर्वेशन के पेयर्स बना लेंगे विच इज कन्वर्ट इनटू 22। आफ्टर पेयरिंग आफ्टर मैचिंग टोटल पेयर्स जो है वो 22 हुए एंड इन केस ऑफ पेयर्ड डिजाइन वी हैव 22 पेयर्स, अगर 44 ऑब्जर्वेशन है टोटल तो फिर 22 पेयर्स हुए एंड देन 22-1 इज इक्वल टू 21। इन केस ऑफ पेयर डिजाइन हमारे पास इस तरह डिग्री ऑफ फ्रीडम चेंज हो जाएगी। एंड अगर हमारे पास मैच पेयर डिजाइन है देन द डिग्री ऑफ फ्रीडम इज 1 लेस देन द नंबर ऑफ पेयर्स। देयर आर 2 एग्जांपल जिसमें जो कि एसपीएसएस के थ्रू सॉल्व की गई है, इसमें हम वी हैव टू स्टेट अ सूटेबल नल हाइपोथेसिस देन वी हैव टू डिसाइड एंड वी हैव टू कंक्लूड इनवर्स। फॉर एग्जांपल ये डाटा है, ये 2 हमारे पास डाटा हैं और इन इट इज अ वेट लॉस स्टडी इन विच वी मेजर द ट्राइग्लिसराइड लेवल्स एट द बेस लाइन एंड आफ्टर 8 वीक्स ऑफ टेकिंग अ न्यू वेट लॉस ट्रीटमेंट, यानी 8 वीक्स तक उसे जो भी माइस थे उनको हमने ट्रीटमेंट दिया है और इनिशियल इनको दिया है ट्रीटमेंट और उसके बाद 8 वीक्स के बाद उन्हीं एनिमल्स पे दोबारा जो है वो काम किया है, तो ये पेयर टी टेस्ट हो गया। एंड इसकी जो कैलकुलेशन की है बाय यूजिंग द एसपीएसएस, इसमें मीन स्टैंडर्ड डेविएशन स्टैंडर्ड एरर एंड टी इसने कैलकुलेट करके दे दी है खुद ही फ्रॉम दी सॉफ्टवेयर एंड देयर विल बी द नल हाइपोथेसिस इज देयर दैट देयर इज नो डिफरेंस बिटवीन
दी बिफोर एंड आफ्टर द ट्रीटमेंट, सबसे पहले हमें नल हाइपोथेसिस करना है, ऑल्टरनेट हाइपोथेसिस ये होगा कि देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन द ट्राइग्लिसराइड लेवल्स इन आफ्टर एंड बिफोर द ट्रीटमेंट. वी मस्ट सेट अप द पी वैल्यू एंड वी मस्ट कैलकुलेट कंक्लूजन. सोल्यूशन में हम देखेंगे कि हमने अल्फा 0.05 रखा है एंड इन दिस केस वी डू नॉट रिजेक्ट द नल हाइपोथेसिस बिकॉज यू कैन सी दैट इट इज अ टू टेल एंड इन दिस जो हमारे पास आ रही है वो 0.408 आ रही है. तो 0.048 जो है वो इसके सेंट्रल रीजन में एक्सेप्टेबल रीजन में आ रही है, इसीलिए ये जो है वो नल हाइपोथेसिस जो है वो रिजेक्ट नहीं बल्कि एक्सेप्ट हुआ है और देयर इज नो डिफरेंस बिटवीन एंड बिफोर एंड आफ्टर द ट्रीटमेंट. अनदर एग्जांपल है हमारे पास, इसमें वेट लॉस मेजर किया गया है, सेम वेट लॉस क्राइटेरिया है बट द डिफरेंस इन द स्टैंडर्ड डेविएशंस. आप अगर प्रीवियस डेटा भी देखें तो इन दोनों डेटा जो है वो सेम लग रहे हैं, इनका जो स्टैंडर्ड डेविएशन है अगर वैल्यूज देखें मीन वैल्यूज भी सिमिलर लग रही है, देखने में भी डेटा जो है वो इतना ज्यादा डिफरेंट नहीं लग रहा. अगर हम यहाँ देखें तो डाटा जो है वो डिफरेंट लग रहा है कुछ एक्सटेंट पर और मीन वैल्यूज तो बहुत ही डिफरेंट है और स्टैंडर्ड डेविएशन कहीं कहीं ओवरलैप हो रहा है. तो इसके इसमें अगर हम देखेंगे डाटा में तो सेम जो है टेस्ट है, इसमें हमने टी टेस्ट लगाया है, उसमें जो SPSS सॉफ्टवेयर है इसमें डर्निट टेस्ट में लिवेन टेस्ट है और बहुत सारे टेस्ट हैं जो कि हम देख सकते हैं SPSS में. तो अगर हम समराइज करें सिंपल तो इसमें हमने स्टैंडर्ड डेविएशन देख लिया, स्टैंडर्ड एरर देख लिया है एंड सिग्निफिकेंट देखिए इसमें 0.00000 आ रही है, मींस कि सिग्निफिकेंटली डिफरेंस है. हम यहाँ कहेंगे कि देयर इज एविडेंस ऑफ अ सिग्निफिकेंट डिफरेंस इन द वेट लॉस बिटवीन ट्रीटमेंट एंड द प्लासेबो एंड इसमें देख सकते हैं सिग्निफिकेंस आ रही है. जो पीपी हमने अल्फा जो सेट की थी 0.05 उसकी जो टी टेबल की वैल्यू है वो कॉन्स्टेंट थी और जो कैलकुलेटेड है वो चेंज है, इसलिए फिर जो टी कैलकुलेटेड है हमारे पास 0.00 करके आई है, हाईली सिग्निफिकेंट आई है. तो इन दो एग्जांपल्स को हम कंसीडर कर सकते हैं कि इसमें डिफरेंस है. तो व्हाट विल बी आवर फाइनल कंक्लूजंस, द एक्सपेरिमेंट शुड बी प्रॉपरली डिजाइन एंड गुड डिजाइन एंड गुड एनालिसिस लीड टू द रिड्यूस सैम्पल साइज एंड वी हैव टू यूज द स्टैटिस्टिक टू डिटरमिन द वैल्यू रिजल्ट्स in Google class. Now I will add certain examples in which you have to apply the t-test. ये ही आपके assignments होंगे और assignments जो हैं वो ही उसके marks भी होंगे. तो you have to submit your assignments depending on आप जो भी आपको दिया गया है, तमाम students ने individually फिर वो assignments submit करने हैं. Thank you.